हमारे साथ जुड़े रहने के लिए ज्ञान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। क्या आपके फ़ोन से भी कोई भी साउंड या फिर कोई भी आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रहा है? क्या आप जानना चाहते हैं कि हम अपने फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे सही कर सकते हैं? तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। हेलो, नमस्ते, मेरा नाम है सनोज। तो चलिए इसे देखने के लिए चलते हैं हम अपने फ़ोन पे। यहाँ पर अब हम अपने फ़ोन पे हैं और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन से भी कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, अगर आपको कोई कॉल करता है तो आपका रिंगटोन नहीं बज रहा है, कोई भी अगर आप सॉन्ग प्ले करते हैं तो आपका गाना का जो साउंड है वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको कुछ सेटिंग बताने वाला हूँ, कुछ ट्रबल शूट आपको बताने वाला हूँ जो आपको अपने फ़ोन में करना होगा, उसके बाद ये ठीक हो जाएगा। तो आपको इस वीडियो को ध्यान से स्टेप बाय स्टेप हमारे जो स्टेप्स मैं बताऊंगा वो आपको फॉलो करना है। इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स पे जाना होगा। 2-3 सेटिंग होता है जो आपका अगर बिगड़ जाता है जिसके कारण से भी ऐसा हो सकता है। तो अब आपको सबसे पहले तो वो सेटिंग चेक करना है। तो सेटिंग पे आने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वॉल्यूम का ऑप्शन दिया हुआ है। अब कई बार क्या होता है कि हमारा जो वॉल्यूम है वो बिल्कुल ही डाउन हो जाता है, बिल्कुल ही कम हो जाता है, जिसके कारण से भी हमें ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। तो अगर यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि आपका जो वॉल्यूम है वो फुल है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, ये सब वॉल्यूम जो है वो यहाँ पे हमारा कम होके रखा हुआ है। तो इससे हम यहाँ से फुल कर देंगे, जो भी वॉल्यूम है इसे हम फुल कर देंगे। इसके बाद आपका जो साउंड है वो आना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं साउंड मोड में आपको हमेशा रिंगिंग पे सेलेक्ट करके रखना है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा डू नॉट डिस्टर्ब। यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि अगर आपके फ़ोन में ये डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है तो इसे ऑफ कर लेना है। अगर कई बार ये ऑन हो जाता है जिसके कारण से आपका कॉल भी नहीं आ पाएगा। नीचे आपको रिंगटोन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको एक अच्छा सा रिंगटोन सेलेक्ट कर लेना है जिसमें साउंड जो है वो ज़्यादा हो। अब यहाँ पे कई बार क्या होता है कि ऐसे रिंगटोन हम सेलेक्ट कर लेते हैं जिसमें पहले से ही साउंड नहीं होता है, तो उसके कारण से भी हमें कई बार पता नहीं चलता है। तो यहाँ पे आपको एक बढ़िया सा रिंगटोन जो है उसे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ये हमने सेलेक्ट किया हुआ है, साउंड काफ़ी है। अब यहाँ से हम बैक आ जाते हैं और इसके बाद आपका जो रिंगटोन है, जो आवाज़ है, साउंड है, वो आना शुरू हो जाएगा। अगर फिर भी आपके फ़ोन में साउंड नहीं आता है तो आपको अपने फ़ोन को क्या करना है, एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। आपको पावर बटन को प्रेस करके रखना पड़ेगा और उसके बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ से आप अपने ऊपर स्लाइड करके रीस्टार्ट कर सकते हैं। इसके कारण से भी कई बार हमारे फ़ोन में ग्लिच हो जाता है, जिसके कारण से भी हमें कोई भी साउंड सुनाई नहीं दे पाता है। तो आपको एक बार रीस्टार्ट करके देख लेना है। इसके लिए ज़्यादा तो सेटिंग नहीं होता है, लेकिन आप रीस्टार्ट करेंगे तो काफ़ी हद तक अगर प्रॉब्लम होगा तो ठीक हो सकता है। अगर रीस्टार्ट करने के बाद भी अगर फिर भी ठीक नहीं हो रहा है तो हो सकता है कि आपका जो साउंड का जो स्पीकर है उसमें कुछ डैमेज हो गया होगा। तो आपको क्योंकि इसके लिए ज़्यादा कुछ सेटिंग नहीं होता है, तो आपको एक बार अपने नज़दीकी सर्विस सेंटर में विजिट करना है और वहाँ पे आप जाके बोल सकते हैं कि हमारे फ़ोन के स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा है, कोई भी आवाज़ जो है वो नहीं आ रहा है। तो उसके बाद वो आपको ठीक करके दे देंगे। क्या प्रॉब्लम है वो आपको अच्छे से बता सकते हैं।